ये ना हो दूसरी चीज। भाई ये बैटरी बैकअप नहीं दे रही है, चेक तो करो जरा। क्या बैकअप नहीं दे रही? अच्छा ठीक है, एक सेकंड। ये देखिए, ये बैटरी को हम ना सिस्टम के साथ अपने कनेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए कनेक्ट हो गई, ये सारा हमारे पास डाटा आ जाता है कि बैटरी का क्या साइकिल चले है, कितनी हेल्थ वगैरह है उस हिसाब से। यार ये आपकी ना बैटरी के सेल खराब है तो आप ना सेल डलवा लो। सेल हमारे पास न्यू लिथियम बैटरी के सेल पड़े हुए हैं, ये देखिए ये न्यू लिथियम बैटरी के सेल है। आप सेल डलवा लो, आपकी बैटरी नहीं हो जाएगी। अगर आप नहीं लेते हो तकरीबन 7-8 हज़ार की है, ये आपकी 3,3500 में रिपेयर हो जाएगी। तो अगर आपने बैटरी रिपेयर करानी है न्यू सेल्स के साथ, हमारी शॉप हफीज सेंटर 3rd फ्लोर पे LBR के नाम से है। ये मेरी शॉप का बैनर वगैरह है, तो आप आ जाइए, आपकी वही बैटरी हम नई की तरह बना देंगे।